नमस्कार, आप देख रहे हैं टीएनपी न्यूज। मैं हूं आपके साथ दीपिका ओझा। देश के ज्यादातर राज्यों में इन दिनों मानसून की झमाझम बारिश हो रही है। मौसम विभाग ने अनुमान जताया है कि इस महीने सामान्य से अधिक बारिश होगी। हालांकि यह राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली समेत उत्तर भारत के कुछ राज्यों में औसत से कम बरसात हुई है। मौसम विभाग के अनुसार राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में आज का न्यूनतम तापमान 26 डिग्री सेल्सियस और अधिकतम तापमान 37 डिग्री सेल्सियस रहने वाला है। दिल्ली के आसमान में बादल छाए रहेंगे। गुजरात की बात करें तो अहमदाबाद में भी आज बारिश का अलर्ट नहीं है। यहां का न्यूनतम तापमान 25 डिग्री और अधिकतम तापमान 35 डिग्री सेल्सियस रहेगा। चलिए फिलहाल के लिए इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। खबरों को विस्तार से जानने के लिए हमारी वेबसाइट www.tnpnews.in पर विजिट करें। धन्यवाद।